राम राम सा सीधी मारवाड़ी चैनल में आप एक बार भले स्वागत है। मारो नाम है कुशलिया चौधरी है। आज मैं थोड़ी वीडियो रे मोने उड़दरी दाल रा लाडू बनानो तरीको बताऊंगा। उड़द दाल रा लाडू स्वाद रे हाथ अपन शरीर हरू फायदेमंद हुए। इन वास्ते हियाले रे महीने अपन ए लाडू जरूर जीमना चाहिए। उड़द दाल रा लाडू कई अलग अलग तरीकों में बन सके, पर इन वीडियो रे महीने मैं थाने लाडू बनानो हैंगो होरो तरीको बताऊंगा। इन तरीके में बनियोड़ा दाल रा लाडू जिमंड मन अना स्वाद हवे हैं 1.5-2 मिनट तक खराब भी नहीं हुए। तो थे इन हियाले रे महीने ए लाडू जरूर बनी जो। वीडियो हकरो लागे तीने लाइक एंड शेयर करजो। तो अब आप हाला उड़द दाल रा लाडू बनावना शुरू करा। लाडू बनाने हरू मैं बाजारू 1 किलो उड़द री दाल लई इन्हें घरे चक्की पीस ली। दाल ने रोटी रे आटे में थोड़ी मोटी पीसनी है। थे चाहो तो इन्हें घटी में या मिक्सी में पीस सको। अब आप सबों पहले गूंद रा फूला बनावा। चूल्हो चेतन कर मात कड़ेलियो मेल दो। कड़ेली में आप गालो घी, गूंदरा फूला निकल जाए तो घी गालन इन ऊनो कर ला। घी ऊनो होगो अब अपन मन गूंद गाल दो। घी बढ़िया ऊनो होयड़ो है जन गूंद हाथों हाथ फुली जा एन गूंद फुली जन ऊपर आ जा जन समझ लेनो हमें फूला तैयार है। एने बाहर काट ला। लाडू में नेकने हरू मैं हगलो आधो किलो गूंद काम में ले। इन मयो पाव गूंदरा तो आप फूला बनाई लेवा हैन पाव गूंद ने आप मिक्सी रे मने मयो पीसन काम में लेवा। इन्हीं तरीके आप हगले गूंदरा फूला बनाने तैयार कर लेवा। गूंदरा फूला बनान बाहर काट लिया। अब आप दाल रो आटो है को कड़ोली में बड़े घी गालन ऊनो कर ला। एक किलो उड़द दाल रे हाथे मैं बताऊं जितो सेमो ने को जनो तो 1 किलो घी दपो हुए हैं। अगर थाने माल मसालो हलो पसंद है तो घी थोड़ो बतो नेकनो पड़ी। घी ऊनो या पचे इनमें दाल रो आटो गाल दो। घी ने आटे ने खुरपे में बढ़िया मिलाई दो। अब दाल रो आटो बिदमी रंग रो होने ढूक जाए जट तो इन्हें बढ़िया है को आज ठीको ठीक राखनी हैन कड़ोली रे मां लगतो ही खुरपो पेर तो रहनो है। येले महीने ठंडू बचने वास्ते अपन शरीर ने ताकत चाहिए। इन वास्ते अपन की खाओ तो रहना चाहिए। सीधी मारवाड़ी चैनल माते थाने तरह तरह का खाना बनाने वीडियो मिल जाए। ए वीडियो देखन थे घरे आराम कोई भी चीज बना सको। तो मारा आने वाला वीडियो हैंगू पहले ही देखने हरू मारे चैनल ने सब्सक्राइब करन घंटी वाला बटन दबाई दो। एंड अगर थाना वो वीडियो हकरो लागो तो इन्हें लाइक जरूर कर दो। उड़द दाल आटे ने हेकतो ने मन लगभग 20-1 मिनट हो गया है। आटो खास गहरे रंग रो गो है इन हिकनी बा या ऊंट होगी है। आटो बढ़िया हिगो कड़ोली ने नीचे उतार दो। अब आप इन्हें थोड़ा ठंडो करो इन वास्ते परात में गाल दो।
परात में गालन थोड़ी दूर ठरना हरू मेल दो। इनमें रह रहन खुरपो फेरता रहवा जिको थोड़ो भेगो ठरे जो। दस एक मिनट बचे आटो खासो ठंडो हो गयो है। अब आप में दूसरो सामान गाला। आपकी सुविधा के लिए इस रेसिपी की सारी सामग्री वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिख रही हूँ। अगर आपको मारवाड़ी कम समझ में आती हो तो आप वहाँ पर सारी सामग्री की मात्रा देख सकते हैं। अब अपन गाला ए गूंदरा फूला। एक पाव चिरौंजी ने मिक्सी में थोड़ी बुरबुरी पीस नेकनी है। एक पाव अपन मैंने नया को पीसीड़ो गूंद। आप हगड़ो आधो किलो गूंद लियो जिनमें पावरत फूला बना लिया है। लारलो मिक्सी में गालन पीस लियो। 200 ग्राम अपन मैंने नया को बिदमा ने तो हापती राखनी है नई हली मई करनी। एने कुटनिया में गालन थोड़ी मोटी मोटी कूटनी है। 200 ग्राम अपन मैंने नया को काजू है नो कद्दूकस करियोड़ो नारियल। मैं आधो किलो काचा गोटा ने कद्दूकस करन ले लिया। नैन की चिमचियों 1 चिमचियों अपन ने को कूटी इलायची। 100 ग्राम अपन ने को पीसीड़ो धना एंड 1 किलो देसी शक्कर। देसी शक्कर ने हमेशा खेनी छोड़न कम में लेनी चीजे। ए हगली चीजों गालन अने खुरपे बढ़िया मिलाई दो। खुरपे पूछ बाहर काट ला है एने हाथों बढ़िया मिलाई एक जीव कर दो। लाडू बनाने हारू हगली चीज़ों ने बढ़िया मिलाई दी। अब आप लाडू बनाए लो। दोनों हाथों जोर दे दबान लाडू बांध लेवा। और देखो कि तो पूटरो लाडू बनियो है। इन परात मेल दो। इनी तरीके आप हगले लाडू बांध लेवा। तो लोसा तैयार है उड़द दाल लाडू अना बहुत बढ़िया है। थे जरूर बनाइजो। और वीडियो थाने केड़ो लागो मैंने कमेंट कर जरूर बताइजो। इन वीडियो ने लाइक एंड शेयर कर दो। तो एक बार भले मिला एक नवे वीडियो रहते। जय राम राम। जय हिंद। वंदे मातरम। जय जय राजस्थान।